नई वीडियो में आज हम आपको दिखाने वाले हैं शेरा। ये तो गाइस हमारी टीम में गाइस 50-75 था, इसीलिए हमने इसको शेरा बना दिया है। ये देखो गाइस, हम इसमें बेट भी रखेंगे और हमने इसमें डबल मोटर लगा दी है गाइस, डबल मोटर। और ये देखो गाइस बम्पर वगैरह सब सही लग रहा है हमारा। गाइस आगे से गाइस कर दिया है। ट्रैक्टर जो है ना यहाँ से पूरा टूट रहा है यहाँ पे, गाइस यहाँ से टूट इसीलिए रहा है। हमने यहाँ पे टेप लगा दी है। और ये देखो दोस्तों यहाँ पे भी टूट रहा है, ये इधर भी टूट रहा है, इधर पूरा यहाँ पे। ये देखो गाइस पर हमने इसको ऊंचा कर दिया है। और गाइस हम चला के दिखाते हैं आपको। गाइस इसमें हुक लग रहा था, वो निकल गया है। ये देखो गाइस पहिए हमारा भी एक मोटर पे ही है। ये एक मोटर में हमारी में तार नहीं लग रहे हैं अभी। गाइस देखो कितनी तेज चल रहा है हमारा ट्रैक्टर। गाइस हम बैटरी से चला रहे हैं। स्पीड काफी है इसकी, सिंगल मोटर पे ही। ये देखो गाइस, देखो पापा ये भी घूम रहा। ये देखो गाइस फोटो लग रहा है निशु भाई का। ये देखो गाइस, और ये चैन वाली स्टीयरिंग लग रही है। गाइस हमने ये चैन वाली स्टीयरिंग लगा दी है यहाँ पे, प्रिंस भाई के ट्रैक्टर में भी लगाएंगे हम। और गाइस गाइस यहाँ पे ये भी लग रहा है, इधर ये ऐसे मुड़ता है गाइस, ऐसे मुड़ने के लिए। देखो गाइस, ये देखो गाइस नीचे से देख सकते हो आप इसको। ये और गाइस इसमें डबल मोटर है और हमने इसमें ये भी लगा दिया। बिल्कुल वो नहीं है पीछे। गाइस हमें बिल्कुल भी वेट नहीं है अभी, और बिल्कुल भी लैग नहीं है इसमें, जो वो पहिए हालते हैं। और गाइस ये बहुत ज़्यादा टूट रहा है। ये देखो ऐसे गिर के टूट गया है। और देखो गाइस अगले पहिए भी सही हैं इस ट्रैक्टर के। गाइस आगे इसमें डबल हो रहे हैं, पीछे भी डबल हैं। ये देखो गाइस ये ट्रैक्टर डबल मोटर लगा दी हमने इसमें।